हेलो फ्रेंड्स, आज मैं इम्यून बूस्टर ड्रिंक बनाने जा रही हूँ। इसको बनाना बहुत ही आसान है और इससे हमारे इम्यून सिस्टम को बहुत हेल्प मिलता है। हमारा इम्यून सिस्टम बहुत ही स्ट्रांग होता है। तो चलिए फटाफट से इसे बना लेते हैं। सबसे पहले हमें गैस का फ्लेम ऑन करना है और उसके ऊपर हमें एक पैन को रख लेना है। अब हम इसमें 1 कप पानी डाल लेंगे। हम इस इम्यून ड्रिंक को बनाने के लिए हल्दी पाउडर यूज़ करेंगे, क्योंकि हल्दी में एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज होती है, जो हमारे इम्यून सिस्टम को भी बहुत स्ट्रॉन्ग करती है। अब हम इसमें जिंजर को भी क्रश करके डाल लेंगे। जिंजर में भी एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती है। साथ ही हमारी बॉडी को भी बहुत गर्म रखता है। बॉडी गर्म होने के साथ साथ इससे हमें कफ एंड कोल्ड में भी बहुत ही हेल्प मिलता है। हम इसमें थोड़ा सा 1 पिंच अजवाइन भी डाल लेंगे। ये भी हमारे शरीर को बहुत ही गर्म करता है और इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। हमें इसे एक बॉयल आने तक इसे बॉयल करना है। फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कृपया सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अब हम इसे 1 कप में स्टेन कर लेंगे। आप इसे चाहे तो ज़्यादा भी बना सकते हैं और फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। आप इसे सुबह शाम लीजिए। इससे आपको कफ एंड कोल्ड में भी हेल्प मिलेगा और साथ ही आपका इम्यून सिस्टम भी बूस्ट करेगा। तो मेरा ड्रिंक तैयार है, आप इंजॉय कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।